पॉपुलेशन मध्य प्रदेश में, ओह माय गॉड, खैर जो भी है उसके बावजूद देखें उसकी क्वालिटी चेक करेंगे वो फिर भी मोस्ट क्लीनेस्ट नंबर वन क्लीनेस्ट सिटी है इंडिया, स्टेट है इंडिया की. Hello guys, this is Mumkhan from Pakistani Reacts. Hi guys, this is me, Xamalik, once again on Pakistani Reacts. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं cleanest city and state from India. Yeah, और ये लिंक हमें दिया था हमारे Facebook पेज पे चंद्रकांत भगवत ने और he is from Pune, महाराष्ट्र. So I think अब हमें देखने चाहिए कि कौन कौन सी cities and states हैं जो सबसे ज़्यादा cleanest हैं इंडिया में. और उससे पहले प्लीज गाइस डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल. इफ यू ऑलरेडी अ सब्सक्राइबर ऑफ आवर चैनल देन डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन गेट आवर लेटेस्ट वीडियोस एंड अपडेट्स. ठीक है गाइस, शुरू करते हैं. फाइव क्लीनेस्ट स्टेट्स एंड सिटीज इन इंडिया. इंडिया इज द सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री इन द वर्ल्ड विद पॉपुलेशन एंड पॉपुलेशन डेंसिटी रैपिडली इंक्रीजिंग एवरी डे. The country is expected to bypass China by 2024 to become the most populous country in the world. Its Prime Minister Modi in 2014 launched a massive campaign to encourage people to keep their neighborhoods and cities clean. Today at The Artemist, we are ranking the top 5 cleanest major states of India. Number 5. Sikkim. Popular for the Darjeeling tea, Sikkim was India's first to be labeled as the cleanest state. This northeastern Indian state has long been applauded for its focus on cleanliness and greenery. Number 4. Andhra Pradesh and Karnataka. We've got a tie between these two southern Indian states. Karnataka homes Mysuru, the city which has been consequently ranked as the most cleanest Indian city for many years. While Andhra's Visakhapatnam was hailed as the fifth cleanest city in the very same year. Both these states have long remained cleaner than most northern Indian states. Number 3. Tamil Nadu. The southern Indian state of Tamil Nadu homes Tiruchirappalli, which was ranked as the third most cleanest city in India. Tamil Nadu also has the second highest number of top scorers in cleanliness charts nationwide. However, Tamil Nadu's cities slipped their positions in the latest rankings while the largest city Chennai has been degrading in cleanliness lately. Number 2. Kerala. Also called God's own country. Kerala is another southern Indian state which hops in our list today. Not just cities but even rural and remote areas of Kerala are cleaner than most of its national or even international counterparts. Not just that, Kerala is blessed with natural landscape and is an epic picturesque. Before we get on our top scorer for today, here are some honorable mentions. Gujarat. The home state of Prime Minister is also one of the cleanest around the country. Manipur and Odisha of Northeast India too are the cleanest in the country. The Union Territory and city of Chandigarh too is one of the cleanest across the country. Heading on to number 1, Madhya Pradesh. The central Indian state of Madhya Pradesh is huge in size and was often regarded as a backward state. However, according to latest surveys and reports, the state's largest city, Indore, has been awarded the title of cleanest city in India, followed by Bhopal, which is the state's capital. Moreover, most cleanest districts and towns in India are from Madhya Pradesh. The state has achieved its success in a mere frame of 2 years. This video is powered by our... जी गाइस, आपने देखा पाकिस्तानी रेट पे ये 5 इंडियन स्टेट्स, द क्लीनेस्ट स्टेट्स को. हाँ जी, मगर उससे पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा कि ये पाकिस्तानी रिएक्ट्स वीलॉग और पाकिस्तानी रिएक्ट्स दो चैनल हमारे ऐसे हैं जो जो इंडिया की अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, ना कि बुरी बातें. बिल्कुल. तो इंडियंस को चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट करें. बिल्कुल, हमें आपकी सपोर्ट की जरूरत है क्योंकि हम वो वाहिद चैनल है जो इंडिया के को पॉजिटिव रिस्पांस देते हैं, ना कि नेगेटिव. हम लोग नहीं चाहते कि इंडिया को हमारी तरफ से कोई नेगेटिव रिस्पांस है, सो इसलिए हम जितनी पॉजिटिविटी हो सके वो उतनी पॉजिटिविटी लेके आते हैं. सो अगर अब हम चलते हैं थोड़ा सा इस वीडियो की तरफ, जो कि हमने रिएक्शन दिया था, सॉरी हमारा रिएक्शन था फाइव क्लीनेस्ट स्टेट्स एंड सिटीज इन इंडिया. सो सबसे पहली स्टेट थी वो थी सिक्किम. इट इज बॉर्डर विद चाइना एंड इट इज ऑल्सो अ लीस्ट पॉपुलर स्टेट इन इंडिया एंड स्मॉलेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया. ये सबसे छोटी स्टेट है इंडिया की
और मेरे ख्याल में छोटी होने के साथ साथ इसी वजह से ये सबसे ज्यादा क्लीनेस्ट स्टेट में जो है वो कंसिडर होती है और पॉपुलेशन भी कम है तो इस वजह से भी ये बड़ी वो क्लीनेस्ट स्टेट में ये जो है कंसिडर होती है। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेट की तरफ जिसके बारे में हमें पता चला। अच्छा, और यहाँ पे ना एक बड़ा अच्छा काम किया मोदी साहब ने, बड़ी अच्छी वो प्रमोशन लेके आए कि उन्होंने बताया कि अपनी स्टेट को कैसे क्लीन रखना है और बकायदा उन्होंने उसकी इनॉग्रेशन की कि उन्होंने खुद से झाड़ू लगा के बताया कि देखो आवाम, मैं अगर ये काम कर सकता हूँ तो आप लोग क्यों नहीं। ये बड़ा अच्छा और गुड स्टेप था मोदी जी का। हमें चाहिए कि हम पहले अपने इर्द गिर्द की जगह को साफ करें, फिर हमारे जो हमारे किसी के फिर हम किसी से एक्सपेक्ट करें कि आया उसने उसने क्लीन करना है या नहीं करना। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें प्रायोरिटी देनी चाहिए कि हम अपने और अपने सर्कल को क्लीन रखें। इसके साथ साथ सेकंड और मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट इज दैट कि इन फ्यूचर आपकी पॉपुलेशन, जैसे कि इंडिया की पॉपुलेशन बहुत बढ़ती जा रही है, हो सकता है कि ये ओवरटेक कर दे चाइना की पॉपुलेशन को और नंबर वन पॉपुलस कंट्री जो है वो बन जाए ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो चाइना ने तो इस पे कंट्रोल कर लिया है और कर रहा है, मगर इंडिया को भी, मगर इंडिया कर रहा होगा मगर अभी कुछ हुआ नहीं है। मगर एनालाइज किया जाए तो ये चाइना को पीछे छोड़ रहा है पॉपुलेशन के हिसाब से। इसके बाद हमें मूव करना चाहिए हमारी नेक्स्ट स्टेट की तरफ जो कि है कर्नाटक। इट इज फॉर्म्ड इन फर्स्ट ऑन 1st November 1956। ये 1956 में बनी थी स्टेट और इसका लार्जेस्ट कैपिटल, लार्जेस्ट सिटी एंड जो कैपिटल है, मतलब लार्जेस्ट सिटी भी है कर्नाटका का और कैपिटल भी है, वो है बैंगलोर। ये हम उन सब्सक्राइबर्स के लिए शेयर कर रहे हैं इंफॉर्मेशन जिन्हें पता नहीं है और जैसे कि हमें भी पता नहीं है, बिल्कुल ये हमारे अपने सेल्फ के लिए इंफॉर्मेशन है और उन लोगों के लिए जिन्हें ये वाउनो नहीं है, जिनको इस बारे में पता है वो हमें प्लीज इससे ज्यादा फर्दर जो हमारी नॉलेज में नहीं है वो हमें इंफॉर्मेशन दें। उसके साथ साथ जो कर्नाटका है ये 7th लार्जेस्ट स्टेट है इंडिया की और यहाँ पे जो बोली जाने वाली लैंग्वेजेस है वो है तुलु, संस्कृत एंड कोंकणी है, आई थिंक इट्स कोंकणी जो है। ये तीन लैंग्वेजेस जो है वो यहाँ पे सबसे ज्यादा फेमस है और बोली जाती है। इसके साथ हमें मूव करना चाहिए अपनी नेक्स्ट स्टेट की तरफ जो के है तमिलनाडु। नेक्स्ट तमिलनाडु है, इसको लैंड ऑफ तमिल्स कहते हैं, यहाँ पे बहुत ज्यादा तमिल रहते हैं। तमिल्स जो मूवीज में भी ऊपर जा रहे हैं, इतनी अच्छी अच्छी मूवीज बना रहे हैं और मैं सोच रहा हूँ कि मतलब शक्ल से वो लगते नहीं है मगर इतने साफ होंगे। ये मुझे आज इन्फॉर्मेशन में ज्यादा हो गया कि मतलब वो साफ सुथरे लोग हैं और अपने सिटीज को, अपने स्टेट को साफ रखते हैं। बिल्कुल, और पॉपुलेशन के हिसाब से वो 6th नंबर पे है और एरिया के लिहाज से वो 12th नंबर पे, 11th नंबर पे है इफ आई एम नॉट रॉन्ग। उसके बाद हमारी नेक्स्ट स्टेट आ रही है वो है केरला। केरला जो है इसे गॉड्स ओन सिटी भी कहा जाता है, आई डोंट नो व्हाई, लेकिन ये आप हमें बताएंगे कि इसे गॉड्स ओन सिटी क्यों कहा जाता है। इसके बाद साथ साथ इसे कहा जाता है लैंड ऑफ कोकोनट्स और स्पाइस गार्डन। ये नेचुरली बहुत खूबसूरत है, इसमें ग्रीनरी बहुत ज्यादा है और इसके नेचुरल सीन्स और आबशार जिस तरह के पहाड़ी मुकाम कुछ मतलब बहुत मजे मजे की और नेचुरल सीन्स जो है वो हमें देखने में नजर आए थे यहाँ पे। तो ये चीजें हमें ब्यूटी में इजाफा करती हैं, ब्यूटी ऑफ सिटी भी हम इसे कह सकते हैं। हो सकता है कि जो इसको नेम दिया गया है, नेम गॉड्स ओन सिटी का, वो इसी वजह से दिया गया। और आपको पता है इसका हिस्टोरिकल नेम जो था वो केरला था। इसके साथ साथ अब हम मूव करते हैं अपनी लास्ट बट नॉट लीस्ट द मोस्ट क्लीनेस्ट सिटी ऑफ इंडिया। इसके बाद हमारी नेक्स्ट स्टेट है वो है मध्य प्रदेश जो कि नंबर वन पे आ गई है फॉर द क्लीनेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया। और इसके बारे में अगर हम बताएं तो ये सेंट्रल स्टेट है इंडिया का और सेकेंड लार्जेस्ट बाय एरिया एंड 5th लार्जेस्ट बाय पॉपुलेशन। इतनी पॉपुलेशन मध्य प्रदेश में, ओह माय गॉड। खैर जो भी है उसके बावजूद देखें, उसकी क्वालिटी चेक करें कि वो फिर भी मोस्ट क्लीनेस्ट, नंबर वन क्लीनेस्ट सिटी है इंडिया, स्टेट है इंडिया की। हैरत है समझे, इतनी पॉपुलेशन के बाद भी कुछ तो राज है। वैसे
चले अब बात करते हैं गुजरात की। बिल्कुल गुजरात की बात करने में आपको बहुत इम्पोर्टेंट चीज बताऊंगा कि उसका जो बॉर्डर है ना वो पाकिस्तान के सिंध के साथ मैच करता है। वाओ, तो मुझे जो उसकी खूबसूरती हो सकता है कि उसकी जो खूबसूरती है ना वो पाकिस्तान से जा रही है। पाकिस्तान की जो खूबसूरती है ना वो बॉर्डर के थ्रू उधर जा रही है, इसलिए वो भी बहुत खूबसूरत स्टेट है और सिटी है गुजरात। बिल्कुल ये वजह हो सकती है कि पाकिस्तान के साथ है। हाँ, ओवरऑल बहुत मजा आया। और आपको मुझे ये बात बताऊँ, मध्य प्रदेश का जो सॉरी इट्स नॉट द मजे की बात, मध्य प्रदेश का जो कैपिटल है वो भोपाल है। इसके साथ साथ आई थिंक हमें मूव करना चाहिए, सॉरी वाइंड अप करना चाहिए। और अगर कोई प्लान कर रहा है कि इंडिया की नीट और क्लीन सिटीज को विजिट करने का, तो उसे इन पांच स्टेट्स और सिटीज में, इन पांच स्टेट्स की सिटीज में जाना चाहिए। और आई थिंक हमें भी यहाँ पर ही सबसे पहले विजिट करना चाहिए, बिकॉज ये सबसे ज्यादा क्लीनेस्ट सिटीज हैं और स्टेट्स हैं इंडिया की। सो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हमें इजाजत दें। जो लोग हमें लिंक दे रहे हैं उनका बहुत ज्यादा शुक्रिया अदा करते हैं, और जिस पे हमने रिएक्शन दिया है वो दोनों वीडियो ऊपर नीचे आ रही है और नीचे हमारे दोनों चैनल आपको नजर आ रहे होंगे। प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब बोथ ऑफ देम। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, उससे हम आपकी सपोर्ट मिलेगी। बिल्कुल, और कमेंट करना भी मत भूलिएगा, उससे हमें आपके व्यूज मिलेंगे कि आपको हमारी वीडियो देख के कैसा लगा। ठीक है, तो आप हमें जा सकते हैं। बाय बाय।